नाइस टू मीट यू। थैंक यू सर, थैंक यू। गाड़ी है ये? सर ये 10R है। अच्छा, हाँ भाई। और कैसे की होगी आगे तो? अरे बाप रे, कितने सीसी होगी? सर 1000 सीसी। वीडियो ऑन है सीसी में? हाँ सर। प्लेट लेकिन आपकी अच्छी नहीं हुई सर ये एलईसी ये कम मॉडल कम है ना इसका। कंपनी की प्लेट लगाई है आप इसमें। हाँ, इसको आप सोशल लगवाओ, ठीक है? अच्छा अच्छा। सोशल इन्फ्लुएंसर है, इस टाइप की आप प्लेट लगवाइए तो 4CP। दे दो, इस टाइप की प्लेट आती है ये। अच्छा अच्छा 4CP। ये आपके साथ आज मिली होगी। हाँ हाँ सर। तो इसको आप इसके साथ गए और इसको प्रमोट भी करिए। इसमें हाई डेफिनेशन प्लेट है ये। ठीक है सर, ठीक है। इस टाइप की प्लेट आप इसमें लगाएंगे, ठीक है सर। ठीक है गाड़ी में? बहुत बढ़िया, नाइस टू मीट यू। थैंक यू सर, थैंक यू।